भाजपा को उनको देना पड़ेगा। तो सेंट्रल एजेंसी का भी इस्तेमाल किया जा रहा है बीजेपी द्वारा, आप ये कह रहे हैं? बिल्कुल किया जा रहा है, ये तो दिख रहा है, साफ दिख रहा है। आज जो सीबीआई ने जो टिप्पणी करी और जज साहब ने जैसे उनको टोका कि ये गलत बयानबाजी है। अब तक तो केवल सीबीआई अपनी चार्जशीट पे फर्जी चीजें, शरत रेड्डी से कुछ लिखवा दिया, मुकुंदा रेड्डी से कुछ लिखवा दिया, कई सारे गवाहों ने बोला